ऐसा कुछ आ रहा है, या पीछे से मार्केट आ रहा है। ये हमारा 15 मिनट टाइम फ्रेम है, हमारा डेली टाइम फ्रेम का पीओआई जो हमने जोन मार्क करके रखा हुआ है। तो होता क्या है, मार्केट ऐसे जाता है और इस एफवीसी को टैप कर दिया। अब कुछ लोग जिनको नहीं पता होता कि इसको इंटरनल में कैसे क्या रिफाइन करना होता है, मतलब बिगनर्स या फिर कुछ नए ट्रेडर्स, तो वो क्या करते हैं कि एफवीसी को टैप किया, डेली टाइम फ्रेम की एफवीसी है, 15 मिनट के टाइम फ्रेम पे कुछ ऐसा स्ट्रक्चर चल रहा है और ऐसा कुछ टैप करके मूव दे देता है इतना, वो यहाँ पे एफवीसी को ब्लॉक बना देता है। कुछ लोग यहाँ पे ही ट्रेड प्लान कर लेते हैं, एसएल कुछ यहाँ पे रखते हैं और टारगेट जो उनका रहता है, जो भी उन्होंने बायस फाइंड किया हुआ है उनके अकॉर्डिंग उनका जो भी टारगेट रहता है उस टारगेट तक वो ओटीपी लगा देते हैं। तो मार्केट करता क्या है, थोड़ा सा जाएगा नीचे, उसके बाद अगेन एक बार ऐसा ले लिया, फिर अगेन एक, अब की बार क्या करेगा, ओबी को टैप करवा देगा, ओबी को टैप हुआ, फिर